मैं आपको इस वाले गेम के अंदर ट्रॉली को ट्रैक्टर से कैसे अलग करते हैं मैं उसे बताऊंगा। ले लेते हैं ट्रैक्टर, स्वराज ले लेते हैं। स्वराज ले लेते हैं, इसमें ट्रॉली जोड़ देते हैं हम लोग। ठीक भाई, ट्रॉली जोड़ देते हैं। ठीक, ट्रॉली जोड़ने के बाद हम लोग, अरे भाई ये कहाँ से आ गया यार। चलो भाई, सॉरी, ये तो गेम में टाइम लगेगा। ठीक है भाई, चले आगे गेम को आगे बढ़ाते हैं हम लोग। ट्रॉली को अलग करना है ना। देखो भाई, मैं तो कीचड़ में नहीं गया ट्रैक्टर। ये हुई ना बात। जोन डियर की पारी भाई। अब मैं जोन डियर ले आऊँ भाई। चलो बाय। देखते हैं जोन डियर निकाल पाती है कि नहीं कि वो। जोन डियर की पूरी ताकत निकल गई भाई, पूरी ताकत निकाल गई भाई। देख सकते हैं जोन डियर की पूरी ताकत निकल गई भाई। हीस तो अब चलिए आप लोग को बता देते हैं भाई ट्रॉली कैसे निकालेंगे ट्रैक्टर से भाई से। चलो भाई बता देते हैं। ओ भाई अब ट्रॉली कैसे निकालेंगे ट्रैक्टर से भाई, इसे हटा दिए। ठीक बात, डन। अब इस तरह ट्रैक्टर पे आ जाते हैं हम लोग। इस पे इस वाले लोकेशन पे इस पे लगा देंगे। हो गया भाई। देख सकते हैं भाई लोग ट्रॉली को निकाल दिए ट्रैक्टर से। नहीं विश्वास हो तो जोन डियर को भी हटा के देख लेते हैं। देख सकते हो आप लोग भाई, एक स्टैंड को आपको दिखा देते हैं।